4 ईयर आने के बाद इसको ऑफ करा है, उसके बाद वापस से ऑन करा है और इसको मैं नॉर्मल पे चलाता हूँ, जिससे मैंने इसका डिले टाइम कर दिया इसको। इस पे चलाऊँगा 30 पे, यहाँ से ऑफ करने के बाद तो भी चल जाती है, और इस पे चलाऊँगा तो भी चल जाएगी। इस पे चलाऊँगा इसके बाद एक्स्ट्रा करने के लिए, पानी लेने के लिए, तो भी चल जाएगी। यहाँ पे नहीं चलती सिर्फ। अभी मैं इसको कम पे चलाता हूँ तो ये स्टार्ट हो जाती है और पानी भी लेने लग गया, साउंड भी चल, पीछे मशीन भी ऑन हो गई है, मतलब इमीडिएट ऑन हो जाती है सिर्फ 23 पे। उससे ऊपर चलाओगे अब 65 से तो ऑन नहीं हो रही है, 4 ईयर आ रहा है।